नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल ए बी क्लासेस में आपका स्वागत है। आज का सब्जेक्ट है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, जिसके अंदर आज मैं समझाने वाला हूं नॉकिंग या डिटोनेशन। नॉकिंग किसे कहते हैं, इसको थ्योरी एग्जाम में कैसे एक्सप्लेन करेंगे, नॉकिंग के कौन कौन से फैक्टर होते हैं, इस सब कुछ आप समझना चाहते हैं तो वीडियो पूरा देखें। जो भी मैं समझा रहा हूं उसको ध्यान से सुने और वीडियो लाइक भी करें। अब चलते हैं, आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि सामने आप देख सकते हैं, नॉकिंग और डिटोनेशन की डेफिनेशन लिखी हुई है इंग्लिश और हिंदी में। इसको आप नोट कर सकते हैं थ्योरी एग्जाम के पर्पज से, लेकिन मैं इसी डेफिनेशन को समझाने की कोशिश करूंगा डायग्राम के थ्रू। कंप्लीट प्रोसेस समझाऊंगा जिससे आप इसको अच्छे से समझ सकें। कुछ बातें मैं बता रहा हूं इस डेफिनेशन को या फिर नॉकिंग को समझने के लिए, वो आपको पहले से ही आना चाहिए या फिर उसका रिवीजन भी होना चाहिए, जब भी आप नॉकिंग को समझ पाएंगे। तो जो प्रोसेस होती है हम जानते हैं कौन कौन सी। दो इंजन होते हैं, एक पेट्रोल से चलने वाला, एक डीजल से चलने वाला। पेट्रोल और डीजल से चलने वाले दोनों ही इंजन में एक कंबसन प्रोसेस होती है। कंबसन प्रोसेस का मतलब होता है कि जो हमारा फ्यूल है वह जलता है, जिसे हम बोलते हैं कंबसन प्रोसेस। और फ्यूल जलने की जो प्रोसेस है वह हमें समझना जरूरी है कि किस स्ट्रोक के दौरान फ्यूल जलता है, क्योंकि वहीं से हम समझेंगे नॉकिंग क्या होती है या फिर डिटोनेशन क्या होती है। तो सबसे पहले यहां पर मैं समझाने की कोशिश करूंगा कि जो कंबसन प्रोसेस है वह कैसे होती है इंजन के अंदर। जैसा कि आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा, जो भी हमारे इंजन की प्रोसेस होती है वह 4 स्ट्रोक में कंप्लीट होती है, चाहे डीजल इंजन हो या फिर हमारा पेट्रोल इंजन हो। 4 प्रोसेस होती हैं, सभी लोगों ने सुनी होंगी। पहली होती है कौन सा, सक्शन। दूसरा होता है कंप्रेशन। तीसरा होता है एक्सपेंशन। चौथा होता है एग्जॉस्ट। सक्शन के दौरान अगर पेट्रोल इंजन की बात करें तो एयर और फ्यूल का मिक्सर सिलेंडर के अंदर आता है, जबकि डीजल इंजन के अंदर हमारा एयर ओनली आता है सिलेंडर के अंदर। कंप्रेशन स्ट्रोक के दौरान अगर पेट्रोल इंजन में देखें तो हमारा एयर और फ्यूल का मिक्सर कंप्रेस होता है और उसी दौरान एयर और फ्यूल का मिक्सर जलता है, जिसे हम कंबसन बोलते हैं। चौथा थर्ड जो स्ट्रोक होता है वह होता है एक्सपेंशन, जिसके अंदर क्या होता है, जो हमारी हीट एनर्जी है वह मैकेनिकल में कन्वर्ट होती है, हमारी गाड़ी चलती है और फिर वह जो जली हुई गैस है वह एग्जॉस्ट स्ट्रोक के दौरान निकल जाती है। तो यहाँ पर हमने क्या समझा कि कंबसन प्रोसेस है वह किसके दौरान होती है, कंप्रेशन स्ट्रोक के दौरान। तो कंप्रेशन स्ट्रोक की यहाँ पर हमने देखो डायग्राम बना रखे जो आपको दिख रहे होंगे यहाँ पर। ये जो हमारा डायग्राम है वह कौन सा डायग्राम है, कंप्रेशन स्ट्रोक का, क्योंकि इसी के अंदर हम समझेंगे कि कैसे हमारी कंबसन प्रोसेस होती है। इसी को आप समझ लेंगे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा कि कैसे नॉकिंग होती है और क्यों होती है। ये भी हमारा कौन सा स्ट्रोक है, कंप्रेशन स्ट्रोक। तो बस हम इसी को समझाएंगे और इसी को आपको ध्यान से सुनते जाना जैसा मैं समझा रहा हूं, कंप्रेशन स्ट्रोक। ठीक है, तो सबसे पहले हमने सक्शन में क्या देखा, पेट्रोल इंजन की बात कर रहा हूं। सबसे पहले में क्या देखा कि हमारा सक्शन स्ट्रोक के दौरान जो भी हमारा दो दो, दो वाल्व होते हैं, एक होता है इनलेट वाल्व, एक होता है एग्जॉस्ट वाल्व। तो जो सक्शन स्ट्रोक है उसमें ये तो क्या रहता है, बंद रहता है। कौन सा, ये वाला बंद रहता है। ठीक है, ये वाला हमारा कैसा ओपन हो जाता है। तो इसके अंदर से हमारा कौन सा होता है, एयर और फ्यूल का मिक्सर अंदर आता है। तो यहाँ पर जो शो कराया मैंने, ये इसके अंदर जो दिख रहा है, ये यहाँ पर क्या है, हमारा एयर है प्लस फ्यूल। फ्यूल बोले तो यहाँ पर पेट्रोल भी लिख दोगे तो भी सही रहेगा। तो यहाँ पर जो भरा हुआ है, क्या भर गया, एयर और फ्यूल भर चुका है। हमारी पिस्टन का जो मूवमेंट होता है नीचे क्या होता है, इसको बोलते हैं बॉटम डेड सेंटर, BDC, बॉटम डेड सेंटर। ऊपर का पोर्शन होता है उसको हम बोलते हैं टॉप डेड सेंटर। ठीक है, तो हमारा सक्शन स्ट्रोक के दौरान पिस्टन कहाँ, नीचे से ऊपर की ऊपर से नीचे की ओर आती है। लेकिन यहां पर हम कौन सा बता रहे हैं, कंप्रेशन स्ट्रोक बता रहे हैं। कंप्रेशन स्ट्रोक के दौरान क्या होती है, जो हमारी पिस्टन कहाँ जाती है, नीचे से ऊपर की ओर जाती है। कहाँ, नीचे से ऊपर की ओर जाती। तो होता क्या है, जब नीचे से ऊपर की ओर जाएगी तो यहाँ पर जो हमारा एयर और फ्यूल का मिक्सर भरा हुआ है इस पर दबाव डालेगी, प्रेशर डालेगी। प्रेशर डालेगी तो एयर फ्यूल का मिक्सर का जो प्रेशर है वह बढ़ेगा। तो मतलब क्या होता है, यहाँ पर प्रेशर बढ़ता है। उससे क्या होता है, इसका टेम्परेचर भी बढ़ता है। क्या बढ़ता है, यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ता है और प्रेशर बढ़ता है, जबकि वॉल्यूम कम होता है। ठीक है, टेम्परेचर बढ़ गया और प्रेशर बढ़ गया। ठीक है, जब दोनों बढ़ते हैं तो यहां पर क्या लगा रहता है, ये दिख रहा है, स्पार्क प्लग लगा रहता है। स्पार्क का संबंध जो भी बैटरी है, जो भी इग्निशन सिस्टम वहां से होता है,
उससे क्या होता है, यहाँ पर जब क्या होता है, जो एयर और फ्यूल का टेम्परेचर बढ़ जाता है, और यहाँ से क्या होता है, ये जो दिख रहा है यहाँ पर, ये जो लगा हुआ है स्पार्क प्लग, यहाँ पर क्या करता है, स्पार्क करता रहता है, चिंगारी टाइप की देता है, जैसे लाइटर में मिलती है ना, इस टाइप की। उससे जब चिंगारी देता है, लेकिन ये एयर फ्यूल का मिक्सर जब हाई और टेम्परेचर बढ़ा रहता है, अधिक होता है, तो उसके कारण क्या होता है, एयर फ्यूल में क्या होता है, जलना स्टार्ट हो जाता है, या क्या कहते हैं, आग लग जाती है। तो जब जलना स्टार्ट होता है, तो यार धीमे धीमे फ्यूल जलता है, जैसे मान लो यहाँ पर जलता गया, धीमे धीमे जलेगा, ऐसा प्रॉपर तरीके से जलेगा, और ऐसा जलता जाएगा। जब ये जलता जाता धीमे धीमे, तो क्या जलेगा, तो इससे हीट जनरेट होगी। जब हीट जनरेट होगी, वह हीट क्या करती है, वह क्या करती है, प्रेशर डालती है। किस पर प्रेशर डालती है, यहाँ पर ये पिस्टन लगी हुई है, यहाँ पर ऐसा प्रेशर डालेगी इस पिस्टन पे। तो पिस्टन पे जब प्रेशर डालती है, तो क्या होता है, हमारा प्रेशर डालती है, पिस्टन हमारी कहां से, ऊपर से नीचे की ओर। जब कंबस्शन होता है उस टाइम की बता रहा हूं, क्या होता, कंप्रेशन होता तो पिस्टन नीचे से ऊपर गई, लेकिन जब जलने लगा फ्यूल यहाँ पर, तो हमारी पिस्टन पे क्या हुआ, जैसे हमने एरो बना दिए, ऊपर से फ्यूल ने, जला हुआ फ्यूल है, जो हीट है फ्यूल की, उसने यहाँ पर थ्रस्ट डालना, मतलब दबाव डालना स्टार्ट कर दिया है इस पिस्टन पर। तो पिस्टन क्या होती है, ऊपर से नीचे की ओर धीमे धीमे चलना स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, जब चलना स्टार्ट हो जाती है होती है, उसी दौरान हमारा एक्सपेंशन स्ट्रोक स्टार्ट हो जाता है। यदि एयर फ्यूल का, कौन सा, जो एयर और फ्यूल है, इसका मिक्सर प्रॉपर है, हमारी पिस्टन पर कोई भी कार्बन जमा नहीं है, स्पार्क प्लग पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, टेम्परेचर हमारा राइट है, तो हमारा एयर फ्यूल प्रॉपर जलेगा, और धीमे धीमे जलेगा, मतलब पहले इधर का जलेगा, फिर इधर का जलेगा, फिर इधर का जलेगा, और जैसा जलता जाएगा, जैसे इस पर धीमे धीमे लोड डालता जाएगा, किस पर, पिस्टन पे, ऐसा फ्यूल जलता जाएगा, फ्यूल लास्ट तक प्रॉपर जलेगा, और पिस्टन पिस्टन हमारी धीमे धीमे कहाँ, बीडीसी तक पहुंच जाएगी, और इंजन को हमारी पूरी एनर्जी मिलेगी, और एक्सपेंशन स्ट्रोक के दौरान पूरा हमारा जो भी रन होता है इंजन, वो चलेगा, और हमारा एग्जॉस्ट के दौरान हमारी जो जली हुई गैसें वह निकल जाएंगी। ये ऐसा कब होता है, जब हमारा नॉर्मल कंबस्शन होता है, उसमें हमारे कंबस्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो जब इस दौरान अगर नॉर्मल कंबस्शन हो रहा है, तो हमारी कोई भी नॉकिंग नहीं होगी। ठीक है, अगर हम इसके अपोजिट देखें, दूसरे डायग्राम में, कौन सा डायग्राम है, इस डायग्राम में ध्यान से समझने की कोशिश करें। मान लिया जैसी प्रोसेस में, इसमें भी हमारा क्या है, यहां पर क्या भरा, एयर और फ्यूल, मतलब एयर और पेट्रोल, एयर और फ्यूल भरा हुआ है। ठीक है, एयर फ्यूल भरा हुआ है, सेम प्रोसेस हो रही, पिस्टन नीचे से ऊपर की ओर जा रही है। ठीक है, कहां, बीडीसी से टीडीसी की ओर जा रही है। ठीक है, तो इस पे क्या, जो हमारा यहाँ पर फ्यूल भरा हुआ है, इस पे दबाव पड़ा, इस पे दबाव पड़ा, इस पे दबाव पड़ा, तो इसका टेम्परेचर प्रेशर बढ़ गया। ठीक है, टेम्परेचर प्रेशर बढ़ा, वही क्रिया हो रही कहां, जो हमारा स्पार्क प्लग लगा हुआ वहां से स्पार्क कर रहा है। लेकिन क्या हुआ, यहां पर जब इसने स्पार्क किया, तो मैंने मान लिया यहाँ का फ्यूल जलना स्टार्ट हुआ, कहाँ का, जहां मैं रेड बनाऊं, यहाँ का फ्यूल जलना स्टार्ट हुआ। लेकिन यहाँ पर फ्यूल जलने स्टार्ट हुआ, तो उसके कारण क्या होता है, एक्चुअली इसके कारण क्या होता है, वैसे तो प्रॉपर टेम्परेचर यहाँ का भी बढ़ने लगता। अब मान लिया मैंने यहाँ पर कुछ जलता हुआ दिखाया, अचानक से यहाँ पर भी टेम्परेचर बढ़ गया। ठीक है, मैंने यहाँ पर जलता दिखाया, मान लिया अचानक से यहाँ पर भी टेम्परेचर बढ़ गया, तो यहाँ तो फ्यूल जलना स्टार्ट हुआ, लेकिन अचानक से यहाँ भी जलना स्टार्ट हो गया, और यहाँ पर भी जलना स्टार्ट हो गया। अब यहाँ पर भी जलना स्टार्ट होगा, यहाँ पर भी जलना स्टार्ट होगा, और यहाँ पर भी जलना स्टार्ट होगा। तो क्या होगा, तीनों का एक साथ फोर्स बढ़ जाएगा, अधिक अधिक फोर्स बढ़ जाएगा। तो अधिक फोर्स बढ़ने के कारण क्या होगा, जो पिस्टन है दिख रही है यहाँ पर से एकदम से जोर से क्या होगा, अधिक फोर्स लगेगा। जो क्योंकि यहाँ पर क्या था, प्रॉपर जल रहा था, तो धीमे धीमे पिस्टन पर फोर्स लग रहा था, और धीमे धीमे नीचे खिसक रही थी। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, तीन जगह जलना स्टार्ट हो गया। ये क्यों जलता तीन जगह, मैं अभी बताऊंगा, लेकिन अभी मैंने क्या समझ रहा है कि यहाँ जलना स्टार्ट हुआ, इसके कारण क्या हुआ, ये यहाँ इसका थोड़ा फ्यूल का टेम्परेचर बढ़ा, क्योंकि ऑलरेडी टेम्परेचर प्रॉपर नहीं था। तो यहाँ पर भी जलने से क्या हुआ, इधर का टेम्परेचर बढ़ गया, अचानक से फ्यूल का इधर की टेम्परेचर बढ़ गया, और यहाँ इसने आग पकड़ ली, यहाँ भी आग पकड़ ली, और यहाँ भी आग पकड़ ली, तो इधर भी जलना स्टार्ट हो गया। उसके कारण कि तीन जगह का फोर्स जो लगना था, वो एक साथ लग गया, कहाँ, पिस्टन पर। इस पिस्टन पर फोर्स लगने के कारण होगा, पिस्टन अचानक से नीचे को चली गई, क्योंकि उस पर फोर्स अधिक लग गया, और एक आवाज आती है खट की, कैसी, खट की, इसकी मेटल है, जो मेटल है, क्योंकि पिस्टन मेटल की बनी रहती है। ठीक है, जो भी धातु की बनी है, उसकी धातु की खट की जोर से आवाज आती है। ठीक है, उस खट की आवाज को ही हम क्या बोलते हैं, नॉकिंग बोलते हैं। उस खट की आवाज को ही नॉकिंग बोलते हैं, या नॉकिंग को ही हम डिटोनेशन बोलते हैं। जैसा मैंने ऊपर भी अच्छी तरह लिख दिया, ये डिटोनेशन की डेफिनेशन तो अच्छे से पढ़ सकते हैं। ठीक है, जो खट की आवाज आई, ये क्यों आई मैं बता रहा हूं, किस कारण आई। एक तो चीज समझ गए कि जो हमारा कंबस्शन हुआ है प्रॉपर ढंग से नहीं हुआ है, एक जगह कंबस्शन हुआ, इसके अलावा दो तीन और भी सिलेंडर के अंदर जहां जहां फ्यूल भरा था, वहां भी जलना स्टार्ट हो गया, उसके कारण से फोर्स बढ़ गया,
जो पिस्टन पे जितना फोर्स लगता था उससे अधिक फोर्स हो गया, उसके कारण क्या हुआ, इस पे फोर्स एकदम से पड़ा तो पिस्टन एकदम से अचानक से नीचे खिसकी और क्या हुआ, एक खटकी आवाज आई। उसी को हम क्या बोलते हैं, नॉकिंग बोलते हैं। ये क्यों होती है? पहला तो जो हमारा एयर फ्यूल का मिक्सर है वह प्रॉपर ना होने के कारण। दूसरा क्या होता है, जब यहाँ पर हमारा प्रॉपर कंबसन हो रहा था, कई बार क्या होता है, यहाँ पर पिस्टन दिख रहा है, यहाँ पर ये जो हम एरो चला रहे हैं, यहाँ पर क्या होता है, कार्बन जमा हो जाता है। कार्बन जमा होने के कारण क्या, कार्बन भी यहाँ पर क्या होता है, आग पकड़ लेता है या कंबसन होने लगता है, उसके कारण भी यहाँ पर कहीं भी आग लग जाती है अचानक से। ठीक है, या फिर जो स्पार्क प्लग है वह प्रॉपर क्या होता है, चिंगारी नहीं करता, इस पे भी कार्बन जम जाता है, उसके कारण भी ये अलग तरह से जलना स्टार्ट हो जाता है। प्रॉपर हमारी क्या मतलब जो भी स्पार्क नहीं दे पाता उसके कारण भी इधर उधर क्या होता है, कंबसन स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, यह टेम्परेचर एडवांटेज हो जाता है, क्योंकि फ्यूल प्रॉपर मिक्सर ना होने के कारण कहीं टेम्परेचर अधिक हो जाता है, कहीं कम हो जाता है, तो प्रेशर फ्यूल क्या होता है, जहां टेम्परेचर अधिक बढ़ जाता है उस जगह जलने लगता है, जहां कम होता है वह बाद में जलता है, इस कारण से हो जाता है। तो ये कुछ कारण होते हैं जिससे क्या होता है, हमारी जो नॉकिंग स्टार्ट हो जाती है। नॉकिंग क्यों हुई ये आपको समझ में हो गया। फ्यूल जलने के कारण जो हमारा फ्यूल अनवांटेड फ्यूल बोल सकते हैं, अनवांटेड या फिर जो फोर्स प्रॉपर फोर्स ना लगने के कारण इस पे पिस्टन पे नॉकिंग हमारी होती है। प्रॉपर फोर्स क्यों नहीं लगता, क्योंकि हमारा जो फ्यूल है वह प्रॉपर ढंग से नहीं जल पाता, इसलिए। और भी कुछ इसके स्पेशल रीजन होते हैं, वह मैं आगे जो आपको एग्जाम में लिख सकते हैं वह भी मैं बताता हूं जल्दी से, जिससे आपको इस टॉपिक को मैं खत्म कर सकूं। अब यहाँ पर कुछ मैंने फैक्टर लिख रखे जो कि थ्योरी एग्जाम के पर्पज से आप लिख सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर लिखा कंप्रेशन रेशो, है ना। तो कंप्रेशन रेशो अधिक होने से क्या होती है, जो हमारी नॉकिंग की संभावना अधिक बढ़ जाती है। कंप्रेशन रेशो किसका, जो भी हमारा एयर फ्यूल है उसका। ठीक है, इसी तरह कूल मिक्सर, ठीक है, जो भी हमारा मिक्सर है हमारा एयर फ्यूल का, वह ठंडा होने के कारण नॉकिंग क्या होती है, अगर ठंडा है ठीक है तो वह कम होती नॉकिंग। और सरफेस इग्निशन या प्री इग्निशन, प्री इग्निशन मीन्स होते हैं कि जिस फ्यूल को जब जलना चाहिए उससे पहले अगर जलने लगा तो भी हमारी नॉकिंग की संभावना बढ़ जाती है। एडिटिव मिलाने से नॉकिंग कम होती है। कंबसन चेंबर के डिजाइन पर भी निर्भर करता है, मतलब कंबसन चेंबर को इस तरह डिजाइन करना चाहिए कि जो भी हमारी कंबसन हो रहा हुआ है धीमे धीमे प्रॉपर तरीके से फैले, प्रॉपर तरीके से फ्यूल जले। कैलोरीफिक वैल्यू के ऊपर डिपेंड करता है, कैलोरीफिक वैल्यू अधिक होने पर नॉकिंग कम होती है। इसके अलावा ऑपरेटिंग कंडीशन पर भी डिपेंड करता है, जो भी हमारा टेम्परेचर प्रेशर है यह किस डायरेक्शन में कार्य कर रहा है, किस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, इस पर भी नॉकिंग निर्भर करती है। ठीक है, और तापमान और जो भी हमारा टेम्परेचर और प्रेशर है वह अधिक रहने पर नॉकिंग बढ़ती है। इसके अलावा कुछ छोटे मोटे रीजन है, जैसे कि जो हमारे जो भी हमारी इंजन है उसकी मतलब कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है, पुराना है नया है कैसे, उस स्पीड गाड़ी चलाने के ऊपर डिपेंड करता है, जो भी हमारी सड़क है उस पर झटके लगते हैं उस पर भी डिपेंड करता है। ठीक है, गाड़ी पे कितना वेट ले रहा है उस पर भी डिपेंड हो सकता है। ठीक है, वेट पर भी डिपेंड हो सकता है। जो हम ईंधन डलवाते हैं, कई बार देखे पेट्रोल पंप पे जाते हैं, अच्छा पेट्रोल डाल दो या फिर थोड़ा सा उस ग्रेड से कम होता है, ठीक है, पावर वाला पेट्रोल होता है, उस पर भी डिपेंड करता है। स्पार्क प्लग की स्थिति पर डिपेंड करता है कि उसमें किस तरह के कार्बन है। इस तरह की बहुत सारी कंडीशन होती हैं जिससे हमारी नॉकिंग की आवाज ये मतलब खट की आवाज आती है, बोल सकते हैं नॉकिंग हो सकती है। डीजल इंजन में कुछ नहीं होता, डीजल इंजन में एयर हमारा जाता है, कंप्रेस होता है, लेकिन फ्यूल इंजेक्ट होता है। फ्यूल इंजेक्ट होता है तो डीजल इंजेक्ट होता है, तो उसके कारण जो डीजल स्प्रे हो रहा है उसकी डीजल की कई बार मात्रा बढ़ जाती है और जलने से बिप्स उत्पन्न होती है। ठीक है, जो बिप्स उत्पन्न होती है कई बार क्या होती है, बिप्स अधिक हो जाती हैं, वह अचानक से क्या पिस्टन पर लोड डाल देती हैं, तो उसके कारण भी अनवांटेड जो फोर्स लग जाते हैं उसके कारण भी पिस्टन अचानक से नीचे को खिसक जाती है। और ये नॉकिंग के कारण से हमारे जो इंजन के पार्ट्स हैं उसका नुकसान होने हो सकता है, क्योंकि अचानक से पिस्टन पर लोड लग रहा है, पिस्टन नीचे खिसक रही है, तो जो पार्ट्स हैं उससे जुड़े हुए पिस्टन से, चाहे वो कनेक्टिंग रॉड हो, क्रैंकशाफ्ट हो, ठीक है, या पेन हो, उन पर भी टूटने की या फिर उनको खराब होने की संभावना बढ़ जाती है। तो इस तरह नॉकिंग को हम थ्योरी एग्जाम में लिख सकते हैं। समझ में आ गया हो आपको? यदि समझ में आया हो, पसंद आया हो वीडियो तो लाइक कर दें। थैंक यू फ्रेंड्स।